हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं इरफान मलिक। ये गाड़ी आई है मेरे पास में टीवीएस विक्टर 3 वॉल्व। ये पड़ोस में ही कोई मैकेनिक है मेरे पास में ही, उन्होंने इस गाड़ी के अंदर पिस्टन डाला है, ऐड किया है इसका। गाड़ी स्टार्ट आप देख सकते हो कि इसके अंदर से कितनी आवाज़ आ रही है। इस आवाज़ ने इन लोगों को परेशान कर दिया है कि यार इरफान भाई बोले आकर के कि इरफान भाई हमने तो इसमें पिस्टन डाला है और ऐड किया है। पहले गाड़ी के अंदर आवाज़ नहीं थी, केवल स्मोक की प्रॉब्लम थी, और अब आवाज़ आ गई है इसके अंदर। और हमने हेड में गाइड भी लगवाए हैं, यानी हेड में गाइड भी लगवाए हैं। तो ये आवाज़ क्यों आई है, गाइड में प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है? अब ये लोग इतने ज़्यादा परेशान हो रहे हैं यार, मुझे हंसी भी आ रही है। तो कई बार होता है, हो जाता है मैकेनिक लोगों से, कई बार भाई हमसे भी गलती हो जाती है कई बार। इस गाड़ी के अंदर इन्होंने प्रॉब्लम क्या की है दोस्तों, जब ये लोग पिस्टन डाल रहे हैं, इस गाड़ी के अंदर 3 वाल होती है। जो 3 वाल होती है, तो इन्होंने उल्टा पिस्टन इसके अंदर डाल दिया है दोस्तों। उल्टा पिस्टन डालने की वजह से इस गाड़ी के अंदर ये आवाज की प्रॉब्लम बनी है, और इसी वजह से ये मेरे पास में लेके आए हैं। आपने आवाज सुनी, पिस्टन उल्टा डालने के बाद तो आवाज इसमें 100% आनी ही आनी है। अब हम इसका पिस्टन सीधा करके फिर बांधते हैं और फिर आपको उसकी आवाज सुनाते हैं दोस्तों। तब आप देखना आवाज कितनी साइलेंटली निकलेगी इसकी। तो यह है दोस्तों, पिस्टन हमने इसका खोल करके सीधा कर दिया है। अब पिस्टन इसका खोल के हमने सीधा किया है, और हम इसकी वीडियो नहीं बना सके हैं दोस्तों आपके लिए। उस समय ध्यान नहीं रहा था काम के चक्कर में कि ये वीडियो भी हमको बनानी है। ये पिस्टन ये हमारा उल्टा लगा हुआ है इसके अंदर। हेड भी इन लोगों ने ठीक करा रखा है, केवल इसमें पिस्टन की ही प्रॉब्लम थी, जो पिस्टन इन लोगों ने उल्टा डाल दिया था। तो सीधा हम कर चुके हैं, उसके लिए माफी चाहते हैं हम कि हम उसको यानी वीडियो नहीं बना पाए, भूल गए थे हम, और पिस्टन हमने फिट कर दिया है। तो अब हम इसका हेड वगैरह फिट करेंगे। और एक बात का हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, इसका हेड आप जब भी फिट करो तो कभी भी आपको बॉन्ड नहीं लगानी है। पैकिंग को चिपकाने के लिए आप कभी भी बॉन्ड नहीं लगानी है दोस्तों। अगर बॉन्ड लगाओगे उससे होने वाली प्रॉब्लम ये होती है कि हमारा जो पैकिंग है वो मोटा हो जाता है, और मोटा होने की वजह से पिस्टन के अंदर और वाल के अंदर गैप ज्यादा बन जाती है। उसकी वजह से हमारी गाड़ी पेट्रोल ज्यादा खाने लगती है। तो कभी भी 4 स्टॉक कोई भी गाड़ी हो, उसके अंदर आपको बॉन्ड नहीं लगानी है। बहुत मैकेनिकों को मैंने देखा है कि बॉन्ड लगा के रखते हैं पैकिंग में। अब हम इसका आवाज सुनाते हैं आपको। हमने इसको सही करके जो बांधा है, पिस्टन को सही करके बांधा है, अब इसकी आवाज सुनाते हैं आपको कि कितनी स्मूथली इसकी आवाज निकल रही है। गाड़ी में काम सही किया है इन लोगों ने, लेकिन हो जाती है यार कई बार प्रॉब्लम। इन लोगों ने गाइड वगैरह डलवाए, अच्छा काम किया है गाड़ी के अंदर, लेकिन कई बार प्रॉब्लम बड़े बड़े मैकेनिक से हो जाती है। और ये लोग भी ये बोल रहे हैं कि जी हमने बहुत गाड़ी बांधी है, लेकिन ऐसा पहले कभी नहीं हुआ हमारे साथ में। लेकिन काम के चक्कर में या कुछ भी समझ लीजिए आप, ये उल्टा डल गया इनसे पिस्टन, और आवाज़ आने के बाद कोई भी मैकेनिक को घबरा जाता है कि यार इसके अंदर तो आवाज़ आ गई, अभी हमने इंजन बांधा है, पिस्टन डाला है, आवाज़ आ गई, पहले आवाज़ नहीं थी। तो एक घबराहट सी हो ही जाती है। लेकिन ऐसा मत करें, हौसला रखकर कुछ सोचे यार प्रॉब्लम क्या है गाड़ी के अंदर। यानी पहले आवाज़ नहीं थी, हमने ये काम किया है, तो अब आवाज़ क्यों आई है? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें। थैंक यू।